आपको बताया कि हम हर प्रोडक्ट को बेसिकली एनर्जी एफिशिएंट करते जा रहे हैं। तो आज ये जो एग्जॉस्ट फैन था, अगर ये 2-3 हज़ार वाट के ऊपर था तो आज ये 200-300 वाट पे चला गया। इतनी बड़ी एफिशिएंसी जो है और इतना लो पावर कंजम्पशन का दुनिया का पहला फैन पाकिस्तान में बना है। ये वो मोटर या BLDC टेक्नोलॉजी है जिसको आप कम से कम आराम से बैटरी और सोलर पे चला सकते हैं। ये हाई टार्क लो RPM हाई RPM की टेक्नोलॉजी है जो बेसिकली जो है इस वक्त पूरी दुनिया में चाहिए, नॉट ओनली इन पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। किसी भी मुल्क का हाल उसके घर की तरह होता है। आप फ़र्ज़ करें कि पाकिस्तान की इकोनॉमी का इस वक्त जो हाल है वो एक घर की तरह है। एक घर के अंदर अगर कमाने वाले कम और खाने वाले ज़्यादा हो, जो कि हमेशा से होता आ रहा है, एक बंदा कमाने वाला कहीं बाहर गया होता है, वो आपको डॉलर दिरहम दिनार बेचता है और आप सारे का सारा टब्बर खा रहे होते हो। ये घर कभी भी तरक्की नहीं करता, ये हमेशा कर्ज़ों में, लोन में, बर्बादियों में फंसा रहता है और हमेशा जो है ये हर वक्त जो है डिप्रेशन और प्रॉब्लम का शिकार, और इस पे हमेशा इमरजेंसी तारी रहती है। आज ये इस घर का हाल हमारे मुल्क की तरह का हुआ है या हमारे मुल्क की तरह का इस घर का हाल हुआ है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जब तक आपका डॉलर दिरहम दिनार जो है आने वाला ज़्यादा नहीं होगा और लगाने वाले से, तो आप कभी भी इस मुसीबत से, परेशानी से नहीं निकल सकते। और IMF और जो कर्ज़ों का रोज़ रोना रोते हो, इसमें से और 50 साल में भी नहीं निकल सकोगे, चाहे आप इतने ही बच्चे और पैदा कर लो। लेकिन मैं यहाँ आपको ये बताने जा रहा हूँ कि पाकिस्तान जैसी बढ़ती हुई आबादी जैसे मुल्क का एक ही हल है कि आप हर चीज़ को इंपोर्ट करना बंद कर दें। आज हाल ये है कि आप छोटी से महंगी से सस्ती से सारी की सारी चीज़ें, ट्रेडर, बिजनेसमैन सारे मिल मिला के जो है उसको इंपोर्ट करने पे जो है तुले हुए हैं। पिछले कुछ अरसे से हमने या तो प्रॉपर्टी के अंदर डल बिजनेस किया जहाँ पे इकोनॉमी डंप हो जाती है, या हमारे ट्रेडर्स ने बैठकर बाहर से इंपोर्ट की है, और इंपोर्ट भी वो चीज़ें की हैं जो आपके छोटे छोटे टूल और इवन जो है एग्जॉस्ट और फैन, ऐसी ऐसी चीज़ें हमने इंपोर्ट की हैं जिसने हमारी इंडस्ट्री को आज बर्बाद कर दिया है। और जब हमारे ऊपर बढ़ते हुए इतने बिलियन कर्जों की एक अंबार लगी हुई है तो फिर हमें जाके पता चला है कि भाईजान काम ख़राब हो गया। लेकिन घबराने की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि आज आपको अल्लाह ने माइंड दिया है इंपोर्ट बंद कर दें। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि सारे के सारे लोग इस घर में ये सोचना शुरू कर दें कि हम आज डॉलर को कैसे ला सकते हैं, पाउंड और यूरो आप अपने पास कैसे ला सकते हैं। बहुत अच्छी बात है कि आपके लोग और हमारे लोग सारे वहाँ पे जाके मेहनत मजदूरियाँ करते हैं और डॉलर जो है वो कमाते हैं, लेकिन दैट इज़ नॉट द वे। ये कोई ऐसा काम नहीं है कि आप सारी कौम भी अगर मजदूरियाँ करके कमाने लग जाओ, कभी भी पूरी नहीं पड़ेगी। सबसे बड़ी बात यह है कि ये इंटेलेक्चुअल माइंड जो है आप यूज़ करें। अभी हमने जैसे आपको बताया कि हम हर प्रोडक्ट को बेसिकली एनर्जी एफिशिएंट करते जा रहे हैं और इसके साथ एक्सपोर्ट को जो है करते जा रहे हैं, एक्सपोर्ट बढ़ा रहे हैं। जैसे कि आप देखें कि अभी हमने पिछले दिनों जैसे इंडस्ट्रियल फ़ैन के ऊपर काम किया, आज उसी टेक्नोलॉजी से बाद दफ़ा ये होता है सेम टेक्नोलॉजी आप कई प्रोडक्ट में यूज़ करते हैं तो बार बार रिसर्च और डेवलपमेंट नहीं करनी पड़ती। तो आज एक बहुत बड़ी प्रोडक्ट है जो है जैसे फ़ैन इंडस्ट्रियल जो है उस पर आपने देखा बहुत लो पावर था। इसी तरह आपका ये एग्जॉस्ट फैन जो है ये भी आप देखें को जो पोल्ट्री फार्म है और बड़ी बड़ी जो आपको पता है इंडस्ट्री है, और इसी तरह से जो डेयरी फार्म है उनमें 100 जो है लगे होते हैं और ये एयर को सर्कुलेट करने के लिए हाई पावर जो है गेन कर रहे होते हैं। 3 फेज़ की बड़ी बड़ी मोटरें और बंद होती हुई पावर के साथ डीजल और जनरेटर, इन सारों के सारों का कम से कम जो है हल ये है कि आपको अल्लाह ने माइंड दिया है, आप इसको यूज़ करें और वो आज की दुनिया में पॉसिबल है। ये कोई वीडियो और ये खबरें सिर्फ इसलिए नहीं कि मैं आपको सिर्फ ये घुमाने के लिए बताने के लिए कर रहा हूँ, आज आप देख भी सकते हैं और जो है चला भी सकते हैं। तो आज ये जो एग्जॉस्ट फैन था, अगर ये 2-3 हज़ार वाट के ऊपर था तो आज ये 200-300 वाट पे चला गया। हमने पिछले दिनों बेल्ट के ऊपर भी ट्राई की लेकिन बेल्ट को भी रिमूव कर दिया है, और एक जो और एफिशिएंसी है डायरेक्ट जो है अभी BLDC मोटर जो आप देख रहे हैं लगा दी गई है और बैटरियों पे और सोलर के ऊपर। सबसे बड़ी बात इसकी ये है कि ये वो मोटर या BLDC टेक्नोलॉजी है जिसको आप कम से कम आराम से बैटरी और सोलर पे चला सकते हैं। लेकिन जो AC और बड़ी बड़ी मोटरें हैं उनको इवन जो है आसानी से एनर्जी एफिशिएंट भी नहीं किया जा सकता और रीन्यूएबल एनर्जी के ऊपर भी नहीं चलाया जा सकता। तो हम आज देखते हैं, अभी आप देखें इसका जो कंट्रोल है वो भी इंशाल्लाह जो है लग जाएगा। LCD के साथ बड़ा ज़बरदस्त जो है रिमोट और मोबाइल कंट्रोल भी देंगे, क्लाउड पे भी ले जाएंगे इसका कंट्रोल जो है। तो अभी ये देख रहे हैं आप, इसको हम जो है ये चेक भी कर रहे हैं। और पहली तो बात ये देखें, अभी
इस वक्त मैं लो आरपीएम पे चला रहा हूँ, हालांकि मैं करीब खड़ा हूँ तो आप देखें इसकी कोई साउंड नहीं है। ये हाई टार्क लो आरपीएम हाई आरपीएम की टेक्नोलॉजी है जो बेसिकली जो है इस वक्त पूरी दुनिया में चाहिए, नॉट ओनली इन पाकिस्तान। हम पाकिस्तान से बाहर भी इसको पूरा प्लान कर रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। आपका 100 पंखा लगा हुआ है तो आप सोचें आपके 50 लाख 1 करोड़ तक जो बिल जाता है दिन रात, उसको कम करके तो फिर ऊपर से टैक्सेस जो हैं उनके रोने हैं, तो आप कम से कम ऑन कर सकते हैं। अब आप अपने घर में अपनी इंडस्ट्री में खुद से प्लान करें, खुद से एफिशिएंट हो जाएं, ताकि जो है आप एनर्जी क्राइसिस से निकल सकें और बैटरी और सोलर और रीन्यूएबल एनर्जी के ऊपर जो है आप काम करके निकल सकते हैं। तो अभी आप देखिए अब साउंड भी नहीं है और एयर जो है वो कितनी है अभी आप देखें, और बेल्ट भी नहीं है, जो बेल्ट आपकी एफिशिएंसी खाता था और बाद दफ़ा ख़राब भी होता है। तो अभी आप देखें इसके ऊपर जो है ये कितनी एफिशिएंसी से ये देखें, और जनाब अभी इसको हाई आरपीएम पे कर दिया गया है। तो ये वो टेक्नोलॉजी है जो बेसिकली जो है आप इसके ऊपर जो है हमारे साथ काम कर सकते हैं, डेवलपमेंट कर सकते हैं, और इवन आप डीलर डिस्ट्रीब्यूटर भी बनना चाहते हैं तो उसके लिए भी जो है हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर दिए होंगे नीचे, आप रब्ता भी कर सकते हैं। और उससे बड़ी चीज़ ये है कि जो हर रोज़ आने वाली नई प्रोडक्ट्स हैं उनके साथ इंशाल्लाह आपको अपडेट रखेंगे, ताकि जो है वो सारी चीज़ जो है वो देख सकें। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे आपको डे बाई डे जो है नई से नई प्रोडक्ट्स जो है उसको भी दिखाएं और उसके ऊपर जो है वो मिल के काम कर सकें। देखें जनाब ये पूरा जहाज़ की तरह जो है वो बना दिया गया है। दूसरा ये भी है कि एकदम ये टार्क क्रिएट करती है, और ये देखें तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं इनको हमने मेड इन पाकिस्तान के और मेड इन पाकिस्तान की डेवलपमेंट, मेड इन पाकिस्तान के जो है प्रोडक्शन, उन सारी चीज़ों के साथ लेके चलना है। और इंशाल्लाह जो है मैं चाहूँगा कि आप सब लोग भी मिल के इन सारी चीज़ों पे ऊपर काम करें और पाकिस्तान को इन सारे क्राइसिस से कम अज़ कम जो है रातों रात निकालना है। कोई मसला नहीं है, हो जाता है सारा कुछ। दीवार क्या गिरी मेरे घर की, लोगों ने रास्ते बना लिए, इन्हीं दीवारों को पक्का करेंगे और इसी मुल्क को दिखाएंगे पूरी दुनिया को कि ये कैसे दुनिया की सुपर और बेस्ट पावर बन सकता है। और हमारे साथ रहिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू।